मेरे इंतहाई वाजिबुल क़दर वहतराम मुसलमान भाई दोस्तों आज कल नेशनल और इंटरनेशनल सतह पर ये बात इंतहाई हाईलाइट जा रही है कि मजलूम फ़लस्तीियों की हमायत और जालिम इसलियों की बाइकाट होना चाहिए अब हमारे बाज़ मुसलमान भाई और दोस्तों की जहन में ये बात कटकती रहती है कि हम अगर बैसीत एक फ़र्क या बहसीियती एक मुस्लिम कम्यूनिटी फलस्तान में जारी जालिम इसराइली की बाईकांट करे और मजरूम फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों की हिमायत करे तो हमारी इन बांट और हिमायत से क्या होता है और ये बात भी हमारे जहनों में कटकती रहती है कि इसी तरह हमारे दूसरे ममालिक में मुस्लिम बाई मुस्लिम कम्यूनिटी मुस्लिम ममालिक वो हमारे मुकाबले में हमारे मज़लूम फलस्तीन मुसलमान भाइयों के मुकाबले में इसराइली की हिमायत करते हैं तो अगर हम यहाँ पर थोड़ा बहुत इसराइली की बाई करें उनकी जुल्म पर आवाज़ उठाए और उनकी जुल्म को जुल्म कहें तो हमारी इस आवाज़ इस बाई का क्या फ़ायदा इससे क्या होगा तो आइए हम आज आपको तारीख के आईने में इसकी कुछ अहमियत इसकी कुछ समारात इसके कुछ तारीखी हैसियत बताते हैं कि हमने मुसलमानों ने मंगोल नहीं बल्कि इबन तैमिया बनना है हम मुसलमानों ने फलस्तनी की हिमायत में मंगोल नहीं बल्कि इबन तैमिया बनना है सन दो सौ हिजरी की बात है कि तातारी फौजें दमिश के मजाफा में कड़ी थी उस दौरान लोगों की बातें कुछ यूँ थीं के ला तुन को बेअी कुम ए लुका यानी अपने आप को अपने हाथों से तबाही में मत डालो ला कब ललना बेहम हम उनका सामना किसी भी सूरत नहीं कर, से, कर सकते इसलिए तस्लीम हो जाओ मिन हम मुस्लिमों नी इनमें मुसलमान भी हैं इसलिए इनके साथ जंग लड़ने की गलती मत करो अलस ये कि शिकस्त वरीहत के अलम लोगों के दिलों में खौफ व दहशत पेलाने लगे लोग लरस गए दिल पहलू से बाहर निकल आए इन तमाम तरब दिलाना आवाज़ों के दरमियान मुजाहिर इस्लाम आलामा इबन तैमिया अलहर रह शेर की तरह दाड़ते हुए नमदार हुए और इंतहाई दलीरी व जुरतमंदी के साथ इन बुजदिलों के हीलों बहानों पर पानी पैरते हुए

तो कत्ल कर डालो चाहे मेरे सर पर कुरान ही क्यों न हो फिर वो मुस्लिम फौज के कैंपों सरदारों और शहजादों के दरमियान घूमता हुआ खुदा की कसम कहता रहा इन नंसूर तुम ही फते याब होकर रहोगे बाद शहजादों ने उनसे कहा कि इन कहो तो उन्होंने आयती मुबारका ومن, ومن पढ़ कर जवाब फरमाया मैं ये बात तवली कई हतमन कह रहा हूँ कि यही अल्ला फैसला है यू आलामा इबनि तयमिया उस जमाने के मुसलमानों में हमीयत इस्लामी की रूख पूंक पूंक कर उन्हें दुश्मन से बरसर बेकार करता रहा हत्ता कि उनकी कुर्बानियाँ रंग लाई और यौमे शक हब को तातारी फ़ौजों ने ज़बरदस्त शिकस्त कही और मुसलमान आलम ने सुख की सांस ली आज वही मंजर दोहराया जा रहा है ये देखो इस जमाने के मंगोल यानी काबि से होनी

कसम का कर कहो कि हम ही गालिब रहेंगे या अल्लाह हमारे मुजाहिदीन भाइयों को ऐसी फतः नसीब फरमा कि जिसमें तेरे नेक बंदे इज्जत से रहे और तेरे दुश्मन जलील हो अल्लाहुम्मा या आ, अल्ला आमीन, या रब आलमीन